मोटुआ तुम्हे कुछ हुआ तो नहीं पापा मैं मरते मरते बचा हूँ सारक और मगर मच मुझे खाने ही वाले थे मोटुआ अगर तुम पतला होता तो इस प्रेण पर से नहीं गिरता तुझे पता है कि मैं कितना डर गया था अगर तुझे कुछ हो जाता तो तुमारी मम्मी को मैं क्या मूँ दिखाता यहीं मूँ दिखाते जो बंदर जैसी है क्या मेरा मूँ बंदर जैसा है हाँ नहीं आपकी सकल बंदर जैसी थोड़ी है आपकी सकल तो बंदरिया जैसी है मोटुआ मोटुआ मेरा पेर पकड़े रहना छोड़ना मत पहले वादा करो कि मुझे भैसा कभी नहीं कहोगे मैं तो भैसा कहूंगा तो फिर मैं आपका पेर छोड़ने जा रहा हूँ ऐसा मत करना मोटुआ मैं वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें कभी भैसा नहीं बोलूँगा भैसा कान पकड़कर कहो कि कभी भैसा नहीं बोलोगे अबे भैसा मैं कान क्यों पकड़ूँ अरे बापरे मर गया अगर भैसा कहना बंद नहीं किया तो दूसरा पैर भी छोड़ दूँगा मैं कान पकड़के कह रहा हूँ कि मैं तुम्हें अब कभी भैसा नहीं कहूंगा अब जल्दी उपर खीचो मुझे बाल बाल बचा बड़े हरामी है रहे तु मोटु आ खिर ऐसा दुबारा कभी मत करना अब केवल यहां से बचने के बारे में सोच ठीक है सोचता हूँ मोटू मैं तुम्हें बचाने के लिए आ गई चमेली तुम आ गई मुझे पक्का यखिन था कि तुम मुझे बचाने जरूर आओगी अब तुम्हें डरने के जरूरत नहीं है मैं तुम्हें इनमगर मच्छो असार्थ से बचाऊंगी तो जल्दी बचाऊं मुझे पहले ये सेब खाओ काफी भूखे होगे तुम हाँ चमेली भूख तो बहुत लगी है दो पहले सेब ही खालू ओ नो